नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे, ये जो आप देख रहे हैं किट मोटर है, कूलर में लगने वाला मोटर है या अपने रूम में भी लगा सकते हैं, कहीं पर भी लगा सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि इस मोटर से बहुत काफ़ी आवाज़ आ रहा है। इसमें सप्लाई देने के बाद में आवाज़ भी आ रहा है। कभी कल क्या होता है कि मोटर चलते चलते रुक भी जाता है। तो आज आप लोग तो जान ही गए होंगे कि इसका जो है, इस मोटर के अंदर बुश होगा, धुरा होगा, या बैरिंग या धुरा, दोनों में से कोई ख़राब हो सकता है। तो आज हम इसके बारे में बताएंगे कि इसका यदि बुश या धुरा जो सापट है चेंज करना हो तो आप कैसे चेंज कर पाएंगे। तो आप नए इलेक्ट्रीशियन हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और सबसे पहले हम क्या करेंगे कि मोटर को पहले हम खोल लेंगे। इसमें खोलने के बाद में आगे का और पीछे का दोनों साइड का जो बॉडी है अलग अलग कर लेंगे। चलिए रोटर को निकाल कर देखते हैं। तो दोस्तों, यहाँ रोटर निकालने के बाद में देख रहे हैं इसके पीछे वाला जो धुरा है काला हो चुका है। यानी कि काला होने का कारण है कि इसके जो लोहे का अंश है काला हो जाता है। आगे वाला जो है धुरा ठीक है, आगे का धुरा ठीक है तो आगे का बुश भी ठीक होगा। तो इसमें दिख रहा है पीछे का धुरा जो है काला हो चुका है और पीछे का बुश जो है वो भी काला दिख रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ कंडेंसर का कनेक्शन है, इसको हटाकर पीछे का जो बॉडी है, पीछे का बॉडी हम हटाकर देखते हैं। तो इसमें आप लोगों को मालूम चल गया होगा कि इसका जो है पीछे का बुश और जो इसका सापट है दोनों चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पीछे का जो बॉडी है फटा हुआ है, इसके वजह से भी हो सकता है। तो ऐसे में ज़्यादातर ये सब मोटर का जो बुश वाला सिस्टम है, ज़्यादातर पीछे वाला धुरा ही ख़राब होता है। तो इसका जो है बुश चेंज करना पड़ेगा। देख रहे हैं बुश भी काला हो चुका है। तो क्या होता है कि धुरा में हल्का सा भी खरोंच आता है तो उसके वजह से बुश को रगड़ता है और वही काला हो जाता है। तो दोस्तों, इसका बुश जो है, बुश को निकालना कैसे है और ये जो सापट जो देख रहे हैं, सापट को चेंज कैसे करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि सापट ले लेंगे और बुश ले लेंगे, दोनों को ले लेंगे। ज़्यादा दिन का सापट यदि रखे हैं तो उसमें मशीन का ऑयल लगाकर पहले इसको साफ़ कर लेंगे और कपड़े से अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। उसके बाद में इसमें हम बुश लगाकर चेक कर लेंगे कितने नंबर का बुश लग रहा है। तो मेरे पास MSP का बुश है जो कि ओरिजिनल बुश है और 230 नंबर का बुश है। देख रहे हैं दोनों साइड, इसको लगाकर चेक कर लेंगे। ज़्यादा गच नहीं होना चाहिए, ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए। तो 230 नंबर का बुश है। अब रह गया यहाँ बुश निकालने का। तो निकालने के लिए क्या करेंगे, हम आगे का बॉडी का जो बुश है उसको चेंज नहीं करेंगे, उसमें हम पहले सापट लगाकर चेक कर लेंगे सापट अच्छी तरह से लग रहा है कि नहीं लग रहा है। देख रहे हैं आगे वाला बॉडी में, आगे वाला जो बुश है उसमें सापट अच्छी तरह से लग रहा है, इसमें कोई कालापन नज़र नहीं आ रहा था। तो आगे का बुश हम नहीं चेंज करेंगे, केवल पीछे का बुश चेंज करेंगे। तो दोस्तों, बुश चेंज करने के लिए कुछ पंच रख लेंगे इस तरह का, और कील जो है आपके पास हार्ड कील हो उससे भी आप निकाल सकते हैं। और नीचे में बेयरिंग वगैरह जो है, रिजेक्ट बेयरिंग या बुश कोई भी चीज़ रखकर, और ऊपर की तरफ एक एक जो रिपीट लगा हुआ है, रिपीट पर इस तरह से हम रखकर और हैमर से ठोकर एक एक बुश को निकाल लेंगे। कोई क्या करते हैं कि ग्राइंडर से डायरेक्ट काट देते हैं, तो उसमें बॉडी में स्क्रैच होता है, बॉडी थोड़ा सा घिसता है। तो इस तरह से हम यदि निकालेंगे तो आराम से एक एक रिपीट को निकाल सकेंगे। उसके बाद में यहाँ पर मैंने स्कैप को निकाल दिया और स्कैप का जो है, जो इसमें रिपीट लगा हुआ है, रिपीट को साफ़ कर लेंगे और इसको अच्छी तरह से सीधा कर लेंगे। तो यहाँ पर हो गया। अब इसमें रह गया बुश चेंज करने का। तो इसमें हम स्प्रिंग को चलिए साइड में रख लेंगे, अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। जो एक गद्दी लगा हुआ है इसमें यदि ज़्यादा ख़राब हो जाता है, सूख जाता है, तो उसको चेंज करना होगा। यहाँ बुश को चेंज करेंगे
और सबसे पहले तो अंदर जो बुश बैठाने वाला जगह है, इस जगह को अच्छी तरह से पहले हम क्लीन कर लेंगे, साफ़ कर लेंगे। उसके बाद में हम क्या करेंगे कि इसमें हम बुश बैठाएंगे। जितना कचरा हो, कचरा को अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। उसके बाद में इसमें हम बुश बैठाएंगे ताकि जो कचरा इसमें लगा हुआ है फिर से दोबारा इस तरह का जो है प्रॉब्लम ना हो। और नया गद्दा इसमें जो है डालेंगे हम। डालने के बाद में जो स्प्रिंग है, स्प्रिंग को इसमें हम लगाकर, और जो ऊपर से कैप है, कैप को लगाकर लॉक करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैंने स्प्रिंग लगा दिया। कुछ रिपीट इस तरह का लिए हैं, तो यहाँ पर इस कैप को भी अच्छी तरह से, यदि कचरा इसमें जमा हुआ है तो साफ़ कर लेना है। उसके बाद में क्या करेंगे कि पहले एक साइड का रिपीट हम लगाएंगे इस तरह से रखकर, और हाथ से पकड़कर हैमर से इसको मारकर पहले रिपीट को बैठा लेंगे एक साइड में। उसके बाद में ठीक इसके दूसरे साइड में भी होल में होल जो है, होल में होल दिखना चाहिए। उसके बाद में रिपीट लगाएंगे। रिपीट लगाने के बाद में इस पर भी हैमर की मदद से इस रिपीट को आराम से मारकर बैठा देंगे, चपटा कर देंगे। हो गया। अब इसमें जो भी रिपीट लगाना हो आप सीधा सीधी करके आप रिपीट को अच्छी तरह से लगा लेंगे। लगाने के बाद में इसमें हम क्या करेंगे कि मशीन का ऑयल डालेंगे। तो आगे वाला बुश में और पीछे वाला बुश में, दोनों साइड का बुश में हम मशीन का ऑयल अवश्य डालेंगे। तो चलिए इसमें दोनों साइड में हम ऑयल डाल दिए। अब रह गया इसका जो शापट है, शापट चेंज करने के लिए। तो यहाँ हम क्या करेंगे कि पहले पीछे का जो साइज़ है इस तरह से देख लेंगे कहाँ तक ये लगना चाहिए। कभी भी शापट निकालना हो तो ऊपर से जो आगे का पोजीशन होता है उधर से ठोकना चाहिए, निकलना चाहिए। तो नीचे हम लोहे का गोली रख लेंगे और पीछे की तरफ हम आगे की तरफ ठोकेंगे, पीछे की तरफ जो है शापट जो है निकलेगा। इस तरह से आराम से ठोकर निकाल लेंगे। और इसको नया वाला जो शापट है उसको भी यदि बैठाना हो तो आगे की ही तरफ ठोकेंगे हम। नहीं तो क्या होता है कि पीछे की तरफ कोई नए इलेक्ट्रीशियन है कि पीछे की तरफ ठोकर बैठाते हैं, तो उस तरह से नहीं बैठाना है। जो भी बैठाना है तो आगे की तरफ, आगे जो शापट रहता है उस पर हम हैमर से इस तरह से ठोकेंगे तो आराम से जाकर बैठ जाएगा। और पीछे का जो शापट जो है बुश में बैठता है वो ख़राब भी नहीं होगा। तो चलिए जितना मांग रहा था उतना शापट को हम बैठा दिए हैं। और इसमें है वाशर वगैरह जो है डाल देना है पीछे। और यहाँ पर जो शापट है बुश में कितना जा रहा है पहले हम साइज ले नाप लेंगे। यहाँ पर नापने का कारण है कि पीछे का जो बॉडी है, इसका बॉडी टूटा हुआ है, तो यहाँ पर देख रहे हैं। तो इसीलिए हम पहले नाप लेंगे और उसके बाद में पूरा नहीं जाना चाहिए, उसमें जो वाशर मांग रहा है वाशर डाल देंगे। उसी तरह से आगे में भी उसी तरह से हम डाल देंगे वाशर वगैरह। और आगे पहले हम बुश जो है, बुश में धुरे को लगाकर चेक कर लेंगे। अच्छी तरह से जा रहा है तो ठीक है, नहीं जाएगा शापट पर फाइल से हम थोड़ा सा घिस देंगे इस तरह से। तो क्या होता है कि बुश में आराम से जो शापट है लग जाता है। अब चलिए आगे वाला बुश नहीं चेंज करना है, आगे वाला इसलिए कि ठीक है। अब यहाँ पर अब चलिए पहले हम फिट करके देखते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर चलिए फिट करके और देखेंगे। ज़्यादा यदि पहले जिस तरह से मोटर कसा हुआ था, ज़्यादा यदि गच होगा तो उसमें कुछ वाशर देना पड़ेगा। यदि गच नहीं होगा तो वाशर नहीं देना पड़ेगा, उतना ही में काम चल जाएगा। चलिए पहले फिट करके देखते हैं कितना गज मांग रहा है। ऐसे में जो शापट है, शापट तो हल्का सा आगे पीछे होना चाहिए। यदि एक दिशा में चलेगा तो क्या होता है कि बुश और धुरा जो होता है जल्दी कट जाता है, इसलिए आगे पीछे हल्का सा गच होना चाहिए। तो हल्का सा गच है, चलिए ठीक है। अब चलिए यहाँ पर हम क्या करेंगे कि अच्छी तरह से मोटर को कसकर और एक बार ट्राई करके देख लेते हैं। यहाँ पर कंडेंसर का कनेक्शन जिस तरह से किया हुआ था उसी तरह से हम कर देंगे। इसमें 4 EF का कंडेंसर जो है लगता है। अब यहाँ पर शापट को घुमाकर हम देख लेंगे, फिर ही घूमना चाहिए। यदि शापट नहीं घूम रहा है तो हम क्या करेंगे, हल्का सा ठोक ठाक कर इसको फ्री कर लेंगे पहले। उसके बाद में हम इसमें सप्लाई देकर चेक करके आप लोग को चलिए दिखाते हैं। यहाँ पर फ्री हो गया है।
अब चलिए यहाँ पर हम इसमें सप्लाई देते हैं। तो यहाँ पर ब्लू वाला जो वायर होता है मेन कॉमन का होता है, और ब्लैक वाला हाई स्पीड का होता है, यानी कि डायरेक्ट जितना चाल है उतना पर चलेगा। और बाकी सब रेड वाला ग्रीन वाला जो है मीडियम और स्लो स्पीड का होता है। तो यहाँ पर ब्लैक वाला पर रखने के बाद में देख रहे हैं मोटर चल रहा है, बिल्कुल आवाज़ नहीं है। तो दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों को मेरा कैसा लगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना।